Everyone, please listen attentively. आ गए क्या सब लोग? Only 10-11 people are there. Okay, anyways, I am recording the lecture. So the word per cent means per 100 or out of 100. This you know already. Let us say in a test we get the marks, and in that test, say for example, I got 20 marks out of 25 marks. So then when I ask you to calculate the percentage. Sir, you are starting percentage chapter. Yes, yes. Sir. हाँ बोलो. Sir, ratio मतलब हमारे profit and loss के doubts हो गए पूरे? नहीं नहीं वो तो बचे हैं ना, कल तक जितना हुआ आज अभी हमने percentage का discussion शुरू किया. Just so that actually ये बहुत ही आसान topic है इसलिए मैं ये सब कुछ बता रहा हूँ. Okay. क्योंकि डाउट्स तो हम लेते रहेंगे और डाउट्स में बहुत टाइम चला जाएगा. परसेंटेज पढ़ा परसेंटेज के बेसिक्स में पढ़ा दे रहा हूँ सर, नहीं तो प्रॉफिट लॉस के डाउट्स कर लो. हाँ दैट आल्सो वी कैन डू. प्रॉफिट एंड लॉस के डाउट्स हम कल डिस्कस कर लेंगे. देखो अभी मैं परसेंटेज के बारे में बोल रहा हूँ. इन 10 मिनट्स आई विल कंक्लूड द होल थ्योरी पार्ट. बाद में वर्कशीट आप खुद ट्राई करो, जितने ट्राई होते हैं उसी में से मैं जो सिंपलेस्ट क्वेश्चन है वही डालूंगा एग्जाम में, ठीक है? एंड टुमारो ऑल्सो वी कैन हैव वन मोर क्लास. से व्हाट टाइम वी कैन मीट सर? मेरा सर 10 to 11. सर मेरा सात सर 10 to 11 क्लास रहता है. नो प्रॉब्लम. इफ दोज हु हैव क्लास they can hear the recording. I will immediately upload the recording after converting. Sir, 10 to 11 you take tomorrow. Okay. Yes, sir, it is better. Okay. Now, in just 10 minutes, I will conclude the percentage chapter's theory part. So, per cent means, you all know century. We listen this word in cricket, century. So cent means century, the 100. Per cent मतलब out of 100, per 100. 100 में से कितने मिले? जैसे अगर मुझे 20 marks मिले out of 25, तो 100 में से इनको कितने मिले? So what we will have to do is, we will have to 20 into 100 upon 25. Multiply and divide by 4. So it will be 80 upon 100. Okay. Or another way to do it, 20 by 25 multiplied by 100, that will be 80. So 80 out of 100 or 80%. Percent, we abbreviate it as P dot C and we denote it by the symbol percent. You all know the symbol percent. Now, 100th part का मतलब क्या होता है? जैसे 7 upon 100 है तो उसको हम बोलते हैं 700s. 13 अपॉन 100 है तो उसको हम रीड करते हैं 1300s. सो आउट ऑफ 100 इक्वल पार्ट्स, ईच पार्ट इज नोन एज इट्स 100th पार्ट. एंड देन हाउ मेनी पार्ट्स आर टेकन, दैट इज शोन इन द न्यूमरेटर. सो वी कैन से 1300s, 700s. सो न्यूमरेटर शोज आउट ऑफ 100 हाउ मेनी पार्ट्स आर टेकन और कंसिडर्ड. ओके 13. नाउ ये किसने बोला 11 टू 12 लेना है एक्स्ट्रा क्लास? अभिनव, बाकी के लोगों को 11 टू 12 सुटेबल है क्या? यस सर. 10 टू 11 सर. 10 टू 11 सर. 10 टू 11 नहीं चलता. ठीक है सर. 11 टू 12 प्लीज सर. ओके मैं एट द एंड फिर से एक बार पूछ लूंगा, पहले मुझे थ्योरी कंप्लीट करने दो. डोंट डिस्टर्ब मी नाउ. परसेंट सो मींस आउट ऑफ 100, वी डिनोटेड बाय परसेंट सिंबल.
Now there are three convergences in this particular theory. One convergent number one is whenever we are given percentage, we have to convert that percentage into fraction or ratio. So what we do is, let us say for example 5% is given, we simply divide by 100. So it will be 5/100, or in short 1/20, simplest form. Okay, so this is, we have converted into fraction, and ratio mein likhna hai to usko likhenge 1:20. So remember, whenever we convert percentage into fraction or ratio, we have to divide by 100, which is very, very easy. Correct? Has everyone understood? Yes, sir. Yes, sir. Now the second conversion. If a fraction or ratio is given to us and then we want to convert it into percent, then we have to multiply by 100. So see here, 3/8 is a fraction, or we can also write it in the form of ratio. And if we multiply by 100, 3/8 × 100, so 2 × 4, 25 is 100, 75/2%, 75/2 bolo, ya fir 37.5% bolo. So this is how we convert fraction in or ratio into percentage, by multiplying by 100. So we have to here multiply by 100. तो ये अपोजिट कन्वर्जन है, ये हो गया। बाद में समझो, अगर नंबर आपको डेसिमल फॉर्म में दिया है तो उसको पहले फ्रैक्शन में कन्वर्ट करो, जैसे 0.25 है, सो कन्वर्टेड इनटू फ्रैक्शन फर्स्ट 25/100, देन मल्टीप्लाई बाय 100, बिकॉज व्हेन वी कन्वर्ट फ्रैक्शन इनटू परसेंटेज वी हैव टू मल्टीप्लाई बाय 100. ओके, सो सेम थिंग, इफ आई एम गिवन 0.25, सो इट इज 25/100 इन द फॉर्म ऑफ फ्रैक्शन. When I multiply it by 100, I will get it as 25%. And if I want to convert percent into decimal, then 25% can be written as first into fraction once again. Convert it into fraction, 25/100. और fraction को आप decimal में convert कैसे करना है आपको पता है. वैसे ये तो आसानी है, 25/100 में 0.25. So बस ये चार conversion आपको पता रहने चाहिए. That's all. If you know this much, this chapter is completed. इतना ही theory part है इसमें. यहाँ पे examples देखो. Rule number one says that fraction को percent में convert करो. उसके लिए हमें 100 से multiply करना पड़ेगा. जैसे यहाँ पे 100 से multiply करके percent में convert किया गया. If I want to convert percentage into fraction, then I will have to divide by 100. So 12% can be written as 12/100. Then in the form of ratio also same thing. Percentage can be expressed as ratio with its second term 100 and the first term equal to given percentage. So 19% can be written as 19/100 or 19:100. 12.5/100, that is 125/1000, 1/8, 1:8. So ultimately we have divided by 100 here to get it in the form of fraction or ratio. Rule 3 again says that ratio ko agar percent mein convert karna hai, so we will have to multiply by 100. That's all. Convert it into fraction first, then multiply by 100. Rule number 4, decimal ko same. Decimal agar diya hai, so 64% can be written as 64/100. Pehle isko fraction mein convert karo aur usko phir decimal mein likho point ke saath. And if there is decimal already given, then we multiply it by directly 100 and we get the percentage. Or I said that डेसिमल को परसेंट में कन्वर्ट करते वक्त आप चाहे तो पहले उसको ऐसे फ्रैक्शन में कन्वर्ट करो, जैसे 0.25 को हमने 25/100 लिया एंड देन वी मल्टीप्लाई बाय 100. बस ये आपको रूल्स याद रखने हैं. लास्ट वन, टू फाइंड अ परसेंट सर्टेन परसेंटेज ऑफ अ गिवन क्वांटिटी, कन्वर्ट द परसेंटेज इनटू फ्रैक्शन एंड मल्टीप्लाई द गिवन क्वांटिटी विद द रिजल्टिंग फ्रैक्शन. समझो, मुझे 15% ऑफ ₹80 निकालना है. Of means multiplication. Here I will have to multiply, but 15% को हम पहले fraction में convert करेंगे. 15/100 of means multiply 15/100 × 80. तो 80 rupees के 15% निकालने हैं, तो हमें 15/100 × 80 ऐसा calculation लेना पड़ेगा. Same thing here also. 4% of 1 hour 15 minutes, that is 75 minutes. So 4% means 4/100. Of means multiplication. Multiplied by 75.
दैट विल बी 3 मिनट्स लाइक दैट. तो ए हुआ थ्योरी पार्ट पहला. बाद में ये दो फॉर्मूले आपको खाली याद रखना है. डिक्रीज परसेंट कैन बी कैलकुलेटेड एज डिक्रीज अपॉन ओरिजिनल मल्टीप्लाइड बाय 100. इंक्रीज परसेंट कैन बी कैलकुलेटेड एज इंक्रीज अपॉन ओरिजिनल मल्टीप्लाइड बाय 100. जैसे फॉर एग्जांपल हमें बताया गया कि 90 को इंक्रीज करो बाय 20%. तो पहले 90 का 20% हमें निकाल के रखना पड़ेगा. सो 20% ऑफ 90 दैट इज नथिंग बट 20/100. ये गलती से 90 लिखा गया. 20/100 ऑफ 90. ऑफ मीन्स अगेन मल्टीप्लीकेशन. सो 20/100 × 90 दैट इज 18. और हमें क्या बताया गया कि इंक्रीज 90 by 20%. तो पहले तो 90 नंबर है ही और उसका 20% आया 18. उसमें हमने ऐड किया. सो 90 + 18 = 108. सो वी हैव इंक्रीज 90 by its 20% लाइक दैट. सिमिलरली डिक्रीज 60 by 25%. तो पहले 60 के 25% निकालना पड़ेगा. 25% ऑफ 60 दैट इज 25/100 × 60 विच इज 15. आपको पता ही है 25% मीन्स 1/4. एंड वी हैव टू डिक्रीज. सो ओरिजिनल वैल्यू 60 में से 15 माइनस कर दो. दैट विल बी द डिक्रीमेंट. ठीक है. सो विद दिस वी कंप्लीट द चैप्टर कॉल्ड परसेंटेज. यू कैन ट्राई टू सॉल्व एज मेनी क्वेश्चंस एज पॉसिबल. हाँ पूछो अभिनव. सर वो फिर से बताओ ना वो इंक्रीज का. मुझे नहीं समझ में आया वो. ये दो एग्जांपल समझ में आए क्या? नहीं सर वो ही नहीं आए. अच्छा सी लेट अस से आई आस्क यू कि 100 का 20% कितना होगा. 100 × 20/100 5 सर. नो नो देखो एक मिनट. मैंने आपको अगर पूछा कि 100 का 50% कितना होगा. 100 का 50% कितना होगा. 50% मतलब उसका आधा. उसका आधा मतलब 15/100 × 100. तो 51 + 52 = 100/250. वैसे ही अगर मैंने आपको पूछा कि 90 का 50% कितना होगा. 50% ऑफ 90 तो हो जाएगा 45. वो आया कैसे. इट हैज कम लाइक दिस 50/100 × 90. ओके 51 + 52 = 100 = 245. सो दिस इज हाउ वी कैलकुलेटेड. ओके अभी 50% हमें समझाने के लिए बताया. 50 के जगह कोई दूसरा भी नंबर हो सकता है. तो यहाँ पे 20% ऑफ 90 बोला गया. तो वो निकालने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा. यहाँ पे प्रिंट मिस्टेक है. 20/100 × 90. समझ में आया क्या. हाँ सर आया भी. हाँ सो लाइक दैट वी हैव टू कैलकुलेट. ठीक है. तो आप भी इसके क्वेश्चंस ट्राई करो. जैसे फॉर एग्जाम्पल बहुत सिंपल क्वेश्चन है. रेशो 5:4 एक्सप्रेस इट एज परसेंट. तो रेशो को पहले फ्रैक्शन में लिखेंगे 5/4 एंड 25% कन्वर्ट इट इनटू परसेंट. भी सर अजय सर की लिंक आ गई. 500/4 दैट इज 125%. ऐसे ऑप्शन 4 इज करेक्ट. तो ये वर्कशीट बहुत ही आसान है. आप जितना सॉल्व करेंगे उतना आपको पसंद आने लगेगा. जैसे थर्ड क्वेश्चन है 63% मतलब 63/100 × ऑफ मीन्स मल्टीप्लीकेशन. 3 एज अ होल 4/7 दैट इज 3 × 7 = 21 + 4 = 25. इसको सिंप्लीफाई करो. 25 × 1 = 25 × 4 = 7 × 1 = 7 9 = 9/4 दैट इज 2.25. सो ऑप्शन 1 इज करेक्ट. समझ में आया कितना डिफिकल्ट है चैप्टर. नो सर. अच्छा हुआ हमारा चैप्टर 10 मिनट में खत्म. सर तुम्हारे उठे से डाउट बहुत परसेंटेज करना. एक बार टुडे माय रिक्वेस्ट टू ऑल ऑफ यू इज प्लीज ट्राई टू सॉल्व परसेंटेज क्वेश्चंस आल्सो. इफ देयर आर एनी डाउट्स वी विल डिस्कस देम टुमारो.
ओके और कल सर विल टेक टुमारो परसेंटेज बोथ यस डाउट्स मैं दोनों लूंगा प्रॉफिट एंड लॉस के भी और परसेंटेज के भी सर कल का एक्स्ट्रा क्लास कब लेना है 10 to 11 बाकी के सब लोग बोल रहे 10 to 11 आपको अगर एडजस्ट नहीं हो रहा है तो मैं रिकॉर्डिंग भेज दूंगा क्या है मेजोरिटी जाना पड़ता है ठीक है ना अरे बोल रहे अभी सर मतलब टेस्ट के लिए परसेंटेज एंड प्रॉफिट एंड लॉस दोनों भी आने वाले क्या यस यस दोनों आने वाले दोनों प्रिपेयर करने हैं अब आज जितना प्रैक्टिस करेंगे यस अभिनव चला गया क्या ठीक है थैंक यू ऑल बाय हाँ सर बाय सर बाय सर बाय टुमारो 10 o'clock मॉर्निंग